हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू आवर न्यू ट्यूटोरियल। फ्रेंड्स आज हम लोग देखेंगे कि जो टाइपिंग प्रैक्टिस करते हैं और उसके लिए बेस्ट वेबसाइट क्या है प्रैक्टिस करने के लिए। तो दो ही मैं आपको अच्छी वेबसाइट के नाम बताऊंगा। तो पहला है howtotype.com, दूसरा है monkeytype.com। ठीक है, ये बहुत ही अच्छा वेबसाइट है बिगनर्स के लिए। और बिगनर्स के लिए हाउ टू टाइप बहुत ही अच्छा है, और हमारा जो एडवांस के लिए मोंकी टाइप बहुत ही अच्छा है। तो चलती है howtotype.com में। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए howtotype.com में आ गए हम लोग, और यहाँ पर जैसे आप आएंगे यहाँ पर लिखा है लर्न टू टाइप, प्रैक्टिस टाइपिंग, टाइपिंग स्पीड टेस्ट, और ये सब लिखा हुआ है। ठीक है, तो पहले हम क्लिक करेंगे होम रो में। ठीक है, होम रो में हम लोग क्लिक कर दिए, और यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि टच टाइपिंग लेसन्स वन द होम रो। ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे जो फिंगर है ASDF और HJKL में होगा। ठीक है, G और H खाली होगा, और हमारा हाथ JKL और सेमीकोलन में होगा। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे प्रैक्टिस कर लेंगे, थोड़ा देखेंगे JKL और सेमीकोलन में। ये देखिए J स्पेस J स्पेस J स्पेस J स्पेस K। ऐसा हम लोग टाइपिंग करना सीखेंगे इसको। ठीक है, और यहाँ पर देखिए मैंने गलती कर दिया, तो गलती जहाँ पर भी करेंगे वहाँ पर रेड सिंबल ऐसे आ जाएगा, और जहाँ पर आप सही करेंगे तो उसको ग्रीन सिंबल आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर फिर से हम लोग प्रैक्टिस करेंगे J K। ठीक है, अब जितना से आप बिना देखे आपके कीबोर्ड को, अपने हाथों को आपको प्रैक्टिस करना है, मॉनिटर को देखे आपको प्रैक्टिस करना है, जिससे बहुत ही एक्यूरेसी आएगा। ठीक है, ठीक है, ऐसे ऐसा प्रैक्टिस कीजिए, और जैसे प्रैक्टिस करेंगे आपके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्ड्स पर मिनट 36.7 है, एक्यूरेसी 98। ये इसका मतलब है कि आप एक मिनट में कितना वर्ड टाइपिंग कर सकते हैं, और इसी तरह का अगर पैराग्राफ आपको दिया जाएगा तो, और कितना एक्यूरेसी है कि कितना आप गलती कर रहे हैं। ठीक है, जो आप वर्ड टाइप कर रहे हैं एक मिनट में उसमें कितना गलती कर रहे हैं। ठीक है, तो 36 एक एवरेज है। मैं अच्छा भी नहीं बोलूँगा कि बुरा भी नहीं बोलूँगा, बहुत ही एवरेज है। ठीक है 36, और आपको एटलीस्ट कम से कम 50-60 के ऊपर प्रैक्टिस करना है। ठीक है, और यहाँ पर देखिए टाइप आगे एक्सरसाइज 1.2, यहाँ पर एल और सेमीकोलन को उससे प्रैक्टिस करेंगे। तो इस तरह से प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। फिर उसके बाद आता है लेफ्ट हैंड में FDSA। ठीक है, और लेफ्ट हैंड में इस तरह प्रैक्टिस करेंगे। यहाँ पर आगे आएंगे ठीक है, इस तरह से। ठीक है, इस तरह से प्रैक्टिस कर लेंगे, और जैसे प्रैक्टिस करेंगे यहाँ पर देखिए पूरे चारों के चारों यहाँ पर है, पूरे JKL और FDSA, तो उसका भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप रोज़ एक बार लेफ्ट हैंड राइट हैंड और दोनों हाथ से प्रैक्टिस कीजिए, 1 घंटा या 2 घंटा। इससे आपको जल्दी आप मतलब फास्ट टाइपिंग कर सकते हैं, विद इन ए वीक और इवन विद इन ए 2 वीक्स में भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इजीली। ठीक है, और उसके बाद अगर हम आएंगे तो यहाँ पर देखिए टॉप रो भी है उस तरह से। ठीक है, टॉप रो जो है, ठीक है, और इसका हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर EU और IOP के बारे में है, और QWER। ठीक है, उस तरह का यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। फिर उसके बाद है बॉटम रो। बॉटम रो में उस तरफ है MNB और F स्टॉपिस के बारे में। ठीक है, इस तरह से प्रैक्टिस करेंगे पूरी की पूरी तरह। और उसके बाद हम लोग यहाँ पर आएंगे पंक्चुएशन में, और पंक्चुएशन में यहाँ पर देखिए ये सब मार्क्स हैं, सेमीकोलन, कॉमा। ठीक है, और हाइलाइटर और एपोस्ट्रोफी, इन दोनों को प्रैक्टिस करेंगे। फिर आपको अगर प्रैक्टिस करना है तो टाइपिंग प्रैक्टिस करना है, तो यहाँ पर आ जाएंगे प्रैक्टिस टाइपिंग, और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे का पूरे लेटर प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, यहाँ पर बहुत पहले तो बहुत ही गलती होगा। ठीक है, फिर उसके बाद आपको करना है ये, इसको आपको ध्यान रखना है कि आपको कीबोर्ड बिल्कुल भी नहीं देखना है। ठीक है, कीबोर्ड आपको बिल्कुल भी नहीं देखना है, आपको आपका स्क्रीन का जो डेस्कटॉप का जो स्क्रीन है उसी को देख के आपको प्रैक्टिस करना है। ठीक है, तो ये हो गया आपका
टाइपिंग प्रैक्टिस, ठीक है। और ये बहुत ही बिगनर लेवल के लिए है, ठीक है, एडवांस लेवल के लिए बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही बिगनर लेवल के लिए है। और एडवांस लेवल के लिए आपको अगर प्रैक्टिस करना है तो ये monkeytype.com चाहिए, monkeytype.com, ठीक है। इसको यहाँ पर देखिए monkeytype.com जैसे भी करेंगे, यहाँ पर सिर्फ प्रैक्टिस होगा टाइपिंग का, ठीक है। और इसमें सबसे खास बात ये है कि इसका जो इंटरफेस है बहुत ही अच्छा है, ठीक है। सपोज हम प्रैक्टिस करेंगे, यहाँ पर देखिए, और देखिए आप अगर यहाँ पर गलती कर देंगे तो यहाँ पर देखिए आप जो भी टाइपिंग कर रहे हैं, गलती क्या टाइपिंग की है उसका यहाँ पर देखिए पता चल जाएगा, ठीक है। मैंने गलती से F दबा दिया, अब सपोज मैं गलती से Q दबा दिया तो क्यू भी यहाँ पर दिख जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर टाइमर भी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। 16 सेकंड के अंदर हमको इसको ख़त्म करना है। टोटल हमको मिलता है 30 सेकंड, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सारे का सारा लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको ख़त्म होने दीजिए, हम लोग नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए वर्ड पॉइंट 0 हो गया, खत्म हो गया। तो हमको फिर से हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ पर, ठीक है। सपोज हम लोग लिखे हैं यहाँ पर बिफोर ए लेट बट अर्ली वॉट अप, देखिए मैंने गलती किया तो इसलिए यहाँ पर दिखा रहा है कि क्या आप गलती कर रहे हैं, ठीक है। ठीक है, अभी मेरा वार्ड हो गया, देखिए 41 मिनट में चल रहा है और एक्यूरेसी 91%। फिर भी हम लोग कंप्लीट नहीं कर पाए, लेकिन इसको आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। बार बार प्रैक्टिस करना है। पहले तो आप इससे प्रैक्टिस कीजिए, ये होम रो, टॉप रो, बॉटम रो, तीनों के तीन प्रैक्टिस कीजिए, कम से कम 1 महीने तक प्रैक्टिस कीजिए। फिर इसको प्रैक्टिस करेंगे, इसको अगर प्रैक्टिस कर लेंगे तो सारा का सारा आपका मतलब आप कुछ भी मतलब स्टेनो हो गया, एसएससी हो गया, कोई भी टाइप, ग्रुप डी टाइप बी और ग्रुप बी जो भी इसका मतलब आता है, उसका आरआरबी में जो भी जॉब के लिए, उसमें आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्त। तो पहले मैं जैसे मैंने बता दिया कि हमारा ये हाउ टू टाइप ये एक है, ठीक है। और एक है हमारा मोंकी टाइप, ये हो गया मोंकी टाइप, ठीक है। और इसको हम लोग इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि ये आपका टाइपिंग एरिया है, ठीक है। टाइपिंग एरिया, ये आपका सेटिंग्स एरिया है। यहाँ पर भी आप उसी तरह से कर दीजिए, ये आपका टाइपिंग एरिया, ये सब, ठीक है, टाइपिंग एरिया। और ये आपका जो है सेटिंग्स एरिया, ठीक है। तो फिर आराम से प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। और विद दिन में आपको गारंटी दे रहा हूँ कि आप विद इन 1 और 2 वीक्स में आराम से आप 30-40 वर्ड्स आप टाइपिंग कर सकते हैं बिना कीबोर्ड देखे, ठीक है। ठीक है, तो चलते फिर नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।